स्वागत है दोस्तों हमारे चैनल संजीवनी बूटी पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया घरेलू चमत्कारी नुस्खा। आज के नुस्खे में हम आपको एक ऐसा ड्रिंक तैयार करना सिखाएंगे जो कि नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के दौरान आपको बहुत जल्दी आराम पहुंचा सकता है। तो दोस्तों इसके लिए हमें चाहिए अदरक, लीमू और शहद। तो दोस्तों इसको तैयार करने के लिए सबसे पहले लीमू को जितना बारीक हो सके काट लीजिए। याद रहे कि जितने बारीक इसके पीसेस होंगे उतना ही हमारे लिए बेहतर। तो ये दोस्तों 2 लीमू हमने काट लिए हैं और इनको अब हम एक जार के अंदर डाल देंगे। कोशिश कीजिए कि लीमू को ज़रा सलीके से जार के अंदर डालिए ताकि पूरी जगह फिल हो जाए। इसके बाद अदरक के भी छोटे छोटे पीसेस कर लीजिए। दोस्तों अदरक कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है और कुछ लोगों को कम पसंद होता है, इसलिए अदरक जो है वो आप अपनी पसंद के हिसाब से इसके अंदर मिक्स कीजिए। अगर आप ज़्यादा अदरक पसंद करते हैं तो बेशक इसको आप ज़्यादा डाल लीजिए। और अदरक को भी जार के अंदर डाल दीजिए। तो दोस्तों इसके बाद हम जार के अंदर शहद डाल देंगे और इसको हम इतना डालेंगे कि ये सारी चीज़ अंदर से पूरी तरह से भीग जाए। उसके बाद दोस्तों इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बहुत ज़्यादा मिक्स ना कीजिएगा कि लीमू टूटने लग जाए। हल्का फुल्का इसको बस आगे पीछे करके शहद को लीमू के अंदर मिक्स कर दीजिए। दोस्तों इसके बाद इस पेस्ट को 24 घंटे के लिए फ्रिज में रखिए। और 24 घंटे फ्रिज में रखने के बाद इसको निकाल लीजिए। दोस्तों अब ये पेस्ट इस्तेमाल के लिए रेडी है। तो हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह इसको इस्तेमाल किया जाएगा। 1 गिलास पानी ले लीजिए। और तकरीबन 1 चम्मच के बराबर पानी के अंदर इसको उंडेल लें। उसके बाद दोस्तों अच्छी तरह से पानी को मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद हमारा ये ड्रिंक तैयार। तो दोस्तों आपने देखा कि लीमू, शहद और अदरक की मदद से नीम गर्म पानी में हमने एक ऐसा ड्रिंक बनाया जो कि खांसी, नज़ला, ज़ुकाम इस तरह की हर बीमारी से आपको बहुत जल्द आराम पहुंचा सकता है। तो दोस्तों यहाँ हमारा ये नुस्खा मुकम्मल हुआ। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इंतज़ार कीजिए हमारी अगली वीडियो का।